बच्चों, आप लोग को कोई प्रोजेक्ट वर्क दिया गया था? क्या था वो प्रोजेक्ट वर्क? चिड़िया का घोंसला बनाना। उसमें आप लोग को क्या करना था? चिड़िया का घोंसला बनाना था कि चिड़िया कैसे मेहनत करके अपना घोंसला बनाती है, उसको तिनका तिनका जो इकट्ठा करके अपना घर बनाने में कितनी मेहनत लगती है। तो आप सभी लोग बना के लाए हैं? बहुत सुंदर सुंदर घोंसला बना है। चलो हमें भी बताओ कि क्या कैसे बनाया? ये घोंसला किसका है? किसका? आयुष। कैसे बनाया आयुष? मैम इस पहाड़ी पे गया तो मैं पहाड़ी पे गए थे? हाँ, पूरा घास उखाड़ के लाया, फिर इसको बांध के गोल। बताओ आयुष। मैम मैं पहाड़ी पे गया था और इस पहाड़ी पे गया था और पूरा गोल गोल खल कर के घास से बनाया। फिर हाँ, और ये अंडा कैसे बनाए हो? मट्टी से गोल गोल करके चौक से पूरा रंग किया। अरे वाह, वेरी गुड। अच्छा, ये वाला किसका है? प्रीति, ये तुम्हारा है? कैसे बनाई हो इसे? मैम हम लोग तार को छोटा छोटा काटने के बाद उसको मोड़ने के बाद हम लोग किए। और ये कूलर में जो घास लगती है उससे बनाई हो क्या? यस मैम। बहुत अच्छा। और ये अंडा कैसे बनाई हो? मैम पत्थर है उसको पेंटिंग कलर से कलर करती है। वेरी गुड, बहुत सुंदर है। अच्छा, ये ग्रीन ग्रीन घोंसला किसका है भाई? किसका है? मेरा है मैम। कैसे बनाई हो बुलबुल? मैम गए थे जंगल में घास उखाड़ के हाँ। और लाके गोला गोला करके मिट्टी पे फिर इसको रख के डोरा से बांध के। अरे वाह। और ये पत्थर का है? इसको कलर कैसे की हो? इसी कलर का पत्थर था क्या? यस मैम। अच्छा, बहुत सुंदर है। तो इसी का ले लो। अच्छा, और ये वाला किसका है? मैम ज्योति। आ जाओ ज्योति, इधर आ जाओ भाई। तुम बताओ, बड़ा सुंदर बनाई हो तुम तो। कैसे बनाई हो ज्योति? ज्योति। मैम घास से। और ये अंडा कैसे बनाई हो? मिट्टी से। मिट्टी से बनाई हो? गीला है क्या? हाँ, ये तो गीला है। मिट्टी का बना के उसके ऊपर पाउडर लगा दी हो? पेंटिंग कर बड़ा दिमाग लगाई हो भाई तुम तो। बहुत सुंदर। और ये क्या है? रुआ। उस बिस्तर में का क्या, जो रजाई में होता है? अच्छा, तकिया में का रुआ। बड़े टैलेंटेड हो तुम लोग, बहुत सुंदर। अच्छा, तुम लोग जंगल में जा रहे हो घास बीनने, तो तुम लोग को पता है ना सावन चल रहा है, सांप भी निकलता है उसमें। हम लोग जंगल में नहीं गए थे। हाँ। जहाँ पे हम लोग उधर जाते हैं ना, हाँ। वहीं से हम लोग गए थे जिस सारा घास। अच्छा ठीक है, तो कोई भी घास, अभी बाकी बच्चे भी बनाओगे ना, तो कोई भी जाना घास उखाड़ने, थोड़ा ध्यान से जाना, नहीं तो सांप भी साथ में घोंसले में आ जाएगा। गए थे हम, हमारी बात नहीं। हाँ, वहाँ से हम लोग तोड़ के लाए थे ढेर सारा घास। अच्छा ठीक है, बहुत अच्छा। संगम, शांत रहो। अच्छा, तो तुम लोग थोड़ा ध्यान से, नहीं तो चिड़िया के घोंसला में आके कौन रहने लगेगा? सांप। ठीक है, इसलिए बहुत ध्यान से सब लोग घास इकट्ठा करना। और बहुत सुंदर सुंदर बनाए हो तुम लोग घोंसला भाई, जैसे लग रहा है कि सच में रियल वाली चिड़िया का घोंसला है ना? जैसे चिड़िया बनाते हैं ऐसे नहीं बनाया। हाँ, बहुत सुंदर हो तुम लोग भी, एक चिड़िया ही तो हो, है ना? चलो सब लोग एक दूसरे के लिए ताली बजा दो भाई, क्लैपिंग कर दो तो।